बात करने जा रहे हैं एक HP के माउस के बारे में, जो हमने कल ऑर्डर करा था वो आज आ गया। और ये माउस बहुत ही अच्छा है, आप मंगा सकते हैं फ्लिपकार्ट से। और ये एक वायरलेस माउस है। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। इसको हम खोल रहे हैं। सबसे पहले खुल चुका है। देखिए माउस, पहले हम आपको ये बिल दिखा देते कितने का पड़ा है हमें। ये ओरिजिनल है, तो ये हमें पड़ा है कम से कम GST लगा के। GST 106 रुपये लगे, 106 और 698 का पड़ा है। ऐसे इसका दाम 591 है। तो चलिए हम अब माउस का रिव्यू करते हैं। ये रहा वो माउस, इसका नाम है HP वायरलेस माउस X3000। तो इसमें ये सपोर्टेड है विंडो 8 और 10 के लिए, और ये बहुत ही अच्छा है। और इसमें USB है एक छोटा सा, जिससे जो आपको लैपटॉप में लगाना होता है, और एक बैटरी आती है। तो खोलते हैं इसको भी। खोलते हैं। यहाँ से खुलेगा, ये खुल गया। ये एक बैटरी और ये USB जो उसके साथ रहेगा। और फाइनली हम अभी माउस सिखाने वाले हैं आपको। ये रहा जो माउस, और यहाँ साथ ही साथ कुछ मैनुअल्स हैं जो आपको पढ़ना है, या फिर नहीं पढ़ने तो उसको रख देना। अभी मैं आपको इसका कैसे कनेक्ट करना लैपटॉप के साथ वो भी दिखाऊंगा। तो बस मैं इसको खोल देता हूँ। ये लीजिए, बहुत ही अच्छा माउस है ये। इसमें ग्रिप भी मेरी बहुत अच्छी बन रही है। तब सबसे पहले हमें यहाँ से निकाल देना है और इसमें बैटरी जोड़ देना है। सिंपली बस छोटा सा काम है। और आपको ये जोड़ देना है, और ये ऑन का बटन है, इसको ऑन कर देना है। ये ऐसे ही है, इसको कुछ नहीं करना। ये कनेक्ट ऐसे ही लिखा, देख लीजिए कनेक्ट दिख रहा है, ये ऐसे ही है। और अभी ये थोड़ा टाइम लेता है चालू होने में। हो गया ये चालू, देखिए हो गया। इसलिए इसमें सेंसर लगा रहता है, जिससे जहाँ से सभी माउस में होता है, देख लीजिए। को आपको अपने लैपटॉप में लगाना है बंद करके। और ये USB है, और इसको हमें यहाँ पे जोड़ना है, ये इस एरिया में, सीधे कीबोर्ड के बगल में। और कहीं नहीं जोड़ना, आप कीबोर्ड के बगल में जोड़ दीजिएगा, और ये कनेक्ट हो जाएगा। और आपको ये यहाँ पे ये बटन ऑन कर देना, बस सिंपली ऑन हो गया। और यह काम करने लगेगा आपका लैपटॉप। अभी यह काम करने लगेगा, अभी लैपटॉप थोड़ी देर में खुल जाएगा। तो आप देख सकते हैं हमारा पूरा अच्छी तरह से माउस काम करने लगा। हम विंडो भी खोल पाते हैं, इस विंडो क्या हम सब कुछ खोल पा सकते हैं इससे। देख लीजिए आप, यहाँ पे भी देख लीजिए, फेक नहीं बता रहा, रियल है। यहाँ पे भी मैं इसको अपने हाथों से लैपटॉप के सामने देख लीजिए। मैं इसको जहाँ मूव कराऊंगा वहीं जाएगा। ये सामने देखिए, आपको दिख नहीं रहा होगा शायद से, मैं लाता हूँ। ये रहा, देख लीजिए यही। तो अगर ये आपको अनबॉक्सिंग वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और इस वीडियो को लाइक कर देना। थैंक यू।